हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ और आज हम करने वाले हैं एनसीईआरटी की जो हमारी बुक है इंग्लिश की क्लास 3 की, उसका चैप्टर नंबर 2 वर्ड टॉक, जो कि एक पोएम है। ओके, ये एक पोएम है बर्ड टॉक। ये मैं ऑलरेडी आपके साथ में इस चैप्टर को रीड कर चुकी हूँ, इस पोएम को रीड कर चुकी हूँ। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। ठीक है, आप इसको नोटबुक में भी लिख सकते हैं। अगर आपके एग्जाम्स आने वाले हैं तो वहाँ पर भी प्रिपरेशन करने के लिए आप इनको यूज़ कर सकते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 1 हमें क्या दिया हुआ है, नेम द 2 वर्ड्स इन द पोएम। 2 वर्ड्स जो पोएम के अंदर हैं उनके नेम लिखने हैं। हमने पोएम को ऑलरेडी रीड करा हुआ है तो हमें क्या पता है कि एक जो वर्ड है उसका नाम रॉबिन है एंड दूसरी का जे। तो द 2 वर्ड्स इन द पोएम आर रॉबिन एंड जे। सिंपली हमें इसका आंसर मिल गया बिकॉज वी हैव रीड ऑल द पोएम। ओके, नेक्स्ट जो क्वेश्चन क्या है, What are the 3 things that people can't do? ऐसी कौन सी 3 चीज़ें हैं जो people मीन्स लोग नहीं कर सकते हैं, ऐसा पोएम के अंदर बताया था। तो कौन कौन सी जो 3 चीज़ें थी जो लोग नहीं कर सकते, people can't grow wings, उनके जो है विंग्स नहीं आ सकते हैं, विंग्स, eat beetles, और वो beetles नहीं खा सकते, और sit on the wires, और वो वायर के ऊपर नहीं बैठ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, व्हाट डू बर्ड्स थिंक ऑफ पीपल। जो बर्ड्स हैं, जो चिड़िया होती हैं, जो पक्षी होते हैं, वो लोगों के बारे में क्या सोचते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या है, बर्ड्स थिंक पीपल आर वेरी फनी। बर्ड्स जो हैं वो ये सोचते हैं कि लोग जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा फनी हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 4 है। इसमें क्या है, इमेजिन व्हाट 2 एलिफेंट्स वुड से टू ईच अदर अबाउट पीपल। 2 एलिफेंट जो है एक दूसरे से लोगों के बारे में क्या सोचेंगे, लेट देम टॉक अबाउट, उस चीज़ के बारे में बात करते हैं। जैसे कि व्हाट पीपल लुक लाइक, अगर पीपल कैसे लगते हैं तो एलिफेंट्स क्या सोचेंगे, एक एलिफेंट जो है वो क्या बोलेगा, लुक एट दैट मैन्स नोज, उस आदमी की नाक को देखो। क्यों, क्योंकि एलिफेंट की नोज़ तो बिग होती है, तो उनको आदमियों की यानी कि जो इंसान होते हैं उनकी नोज़ डिफरेंट लगेगी। सी हाउ स्मॉल इट इज़, है ना, बहुत ही सिंपल है, क्योंकि उनकी नोज़ बड़ी होती है तो उनको लगता है कि आदमियों की नोज़ छोटी क्यों होती है, उनके लिए वो चीज़ वियर्ड है। तो वो ये दोनों एक दूसरे से बात करेंगे। नेक्स्ट जो हमें टॉपिक दिया गया है, व्हाट दे ईट, कि वो क्या खाते होंगे। अब एलिफेंट क्या खाते हैं आप लोगों को पता है, वो ग्रास खाते हैं, बैम्बू खाते हैं, या फिर इधर उधर से वेस्ट चीज़ें मिल जाती हैं वही खाते हैं। तो व्हाट दे ईट, कि वो क्या खाते हैं। डू यू नो व्हाट दे ईट, कि वो क्या खाते हैं। आई डोंट नो, मैं नहीं जाता। इट्स स्ट्रेंज, ये बहुत अजीब है। दे डोंट ईट ग्रास और बैम्बू, वो जो है ग्रास नहीं खाते और बैम्बू नहीं खाते हैं। ऐसा उनको आदमियों के बारे में ये चीज़ डिफरेंट लग रही है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें क्या दिया हुआ, हाउ दे वॉक, कैसे वो चलते हैं। क्योंकि एलिफेंट्स क्या होता है, एलिफेंट्स 4 पैरों पे अपने चलते हैं। ठीक है, तो उनको क्या लगता है कि जो आदमी होते हैं वो वियर्ड तरीके से चल रहे हैं, उनका वो नॉर्मल है, हमारा वो एलिफेंट्स की तरह चलना वियर्ड हो जाएगा। तो एक एलिफेंट बोलेगा, लुक हाउ दोज मैन आर वॉकिंग, कि देखो वो जो आदमी कैसे चल रहे हैं। येस, दे कांट वॉक ऑन 4 legs, वो जो है 4 पैरों पे नहीं चल सकते। ऐसा ये एलिफेंट एक दूसरे से बात कर रहे हैं। अब आता है क्वेश्चन नंबर 5, लेट्स फाइंड 2 थिंग्स विच यू कैन डू एंड द बर्ड्स कांट डू, टेल इन द क्लास। ओके, अब आपको 2 चीज़ें जो हैं वो पता करनी है जिनको बर्ड्स जो है नहीं कर सकती हैं और आप कर सकते हो। ये जो क्वेश्चन होता है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सो द फर्स्ट थिंग, वी कैन रीड बुक्स एंड राइट बट बर्ड्स कांट। हम लोग किताबों को पढ़ सकते हैं, उनमें लिख सकते हैं, बट जो बर्ड्स होती हैं वो ना तो पढ़ सकते हैं ना वो लिख सकते हैं। एंड सेकेंड थिंग इज, वी कैन ड्राइव कार्स, मतलब स्कूटर चला सकते हैं। आदमी जो होते हैं, जनरली यहाँ पे इंसानों के बारे में बात हो रही है, तो इंसान जो है कार चला सकते हैं, स्कूटर चला सकते हैं, बट जो बर्ड्स होती है वो नहीं चला सकती। ओके, अब यहाँ पे आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, वो है क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर क्या करना है, लिसन टू द साउंड ऑफ द बर्ड्स, जो बर्ड्स होते हैं उनके साउंड को सुनना है। मेक अ लिस्ट ऑफ दोज वर्ड्स, दोज वर्ड्स जो होते हैं ना, जो वो बर्ड्स बोलते हैं, उन वर्ड्स को आपको लिखना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है आपको, क्रिप क्रिप क्रिप, ये कौन करता है, स्पैरो। स्पैरो की जो आवाज़ होती है वो कैसी होती है, क्रिप क्रिप क्रिप। एंड कूं कूं कूं, कोयल की आवाज़ होती है। ये
आपको लिखना है, ये आपको लिखा हुआ मिलेगा उसके अंदर, बुक के अंदर, ये आपको लिखना है। और काव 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 ये क्रो करता है, ये चीज़ भी आपको बुक के अंदर लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7। इसके अंदर क्या है, नाउ राइट 4 सेंटेंसेज ऑन बर्ड्स यूजिंग द फॉलोइंग वर्ड। आपको कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उनको यूज़ करके आपको 4 सेंटेंसेस बनाने, 4 सेंटेंस बनाने हैं। ये जो वर्ड्स हैं ये कौन कौन से हैं, नेस्ट, वाटर, किप, फ्लाई, स्काई एंड विंग्स। इन वर्ड्स को यूज़ करके आपको सेंटेंस बनाने हैं 4। तो 4 सेंटेंसेस वो कौन कौन से हो जाएंगे, जैसे कि बर्ड्स मेक देयर नेस्ट ऑन द ट्री। ओके, तो हमने यहाँ पे ये जो नेस्ट वर्ड है इसको यूज़ कर लिया, बर्ड्स मेक देयर नेस्ट ऑन द ट्री। नेक्स्ट वर्ड है बर्ड्स हैव विंग्स, जो कि यहाँ पर है टू फ्लाई इन द स्काई, टू फ्लाई इन द स्काई। ये तीनों वर्ड भी हमने इसके अंदर यूज़ कर लिए। नेक्स्ट क्या है, बर्ड मेक्स अ साउंड क्रिप क्रिप। बर्ड्स जो है क्या करते हैं, वो साउंड निकालते हैं क्रिप क्रिप। कुछ बर्ड्स निकालते हैं, कुछ डिफरेंट निकालते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन सेंटेंस हो जाएगा वो हो जाएगा बर्ड्स ड्रिंक वाटर विद देयर ब्रीक। जो उनकी ब्रीक मीन्स क्या होता है, ब्रीक मीन्स चोंच होता है, जो बर्ड्स की चोंच होती है वो उससे पानी को पीते हैं, ड्रिंक करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 8 है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 8 में क्या है, राइट वर्ड्स दैट राइम विद द वर्ड्स गिवन बिलो। नीचे जो कुछ वर्ड्स दिए गए हैं इनसे राइम करते हुए आपको वर्ड्स लिखने हैं। द फर्स्ट वन हैज़ बीन डन फॉर यू। एक जो है आपके लिए डन किया गया, जैसे कि यहाँ पे ग्रो, ग्रो नो थ्रो। तो ये जो है एक जैसे साउंड करे। अब जैसे डे बे से सेम साउंड कर रहे हैं, सेम साउंड हो रहा है ना। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट वाले में दिया हुआ है थिंक, थिंक ब्रिंक पिंक। साउंड क्या रहा है, इंक इंक इंक। ओके, फनी बनी मनी, ठीक है। ईट ग्रीट मीट, सेम साउंड आ रहा है इनका। सिंग विंग किंग, सेम साउंड आ रहा है। जिनका सेम साउंड आ रहा है आपको वो लिखना है। एक और भी चीज़ मैं आपको बताती हूँ, एनसीईआरटी जो है ना, एनसीईआरटी के अंदर सबसे बड़ी चीज़ यही है कि कई बार बच्चों को इसके आंसर जो है ना वो समझ में नहीं आते कि क्या लिखने हैं। अगर आप एनसीईआरटी बच्चों को पढ़ा रहे हो तो ये चीज़ हमेशा याद रखिए, उसमें जो एक्सरसाइज दी जाती है वो थोड़ी सी प्राइवेट स्कूल्स की जो बुक लगी होती है सीबीएसई वाली उनसे थोड़ी सी डिफरेंट होती है, ठीक है। से अलाउड, अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, बच्चों को वो ज़ोर ज़ोर से बोलने हैं जिससे कि इन वर्ड्स को वो इजीली प्रोनाउंस करना सीख सके। जैसे कि फर्स्ट है थिंक, थिंक कई बार आप बच्चों को रिपीट करवाइए और बुलवाइए। थिन, थ्री, दिस। ओके, एक और वर्ड है यहाँ पर दैट। बहुत ही सिंपल वर्ड है और आप चाहो तो आप इनका डिक्टेशन भी बच्चों को लिखवा सकते हैं। आई होप ये जो चैप्टर है इसके क्वेश्चन आंसर्स हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं और आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।